सऊदी अरबिया और ईरान के अलादेदारों के माबैन इजलास का दौर शुरू हो गया है ताकि खत्े के दो बड़ी ताकतों के बीच साल दो हज़ार सोलह से कतः ताल्लुक के बाद बेहतर ताल्लत कायम किया जा सके ये मुदाकर बगदाद में इसी महीने में हुआ और इसे अपने आप में एक अहम सियासी कदम बताया जा रहा है जब अमरीकी सदर जो बाइडन ईरान के साथ न्यूकलियर माहदे को वापस से शुरू करना चाहते हैं सऊदी अरबिया ईरान की हिमायत याफ्ता हुथी के साथ यमन में जंग के खात्मा चाहता है जो गाहे बगाहे सऊदी के शहरों पर ड्रोन से हमला करते रहते हैं मुकर का पहला दौर बगदाद में 9 अप्रैल को हुआ जो सऊदी खुफ़िया एजेंसी के मुखिया खालिद बिन अलीमैदान की सरबराही में किया गया और अगले हफ्ते इजलास का दूसरा दौर शुरू होगा इन मुखरत को इराक़ के आजम मुस्तफा मुस्तफ़ी अलखादमी की जानब से सहूलियात तो मुहैया कराया जा रहा है जो पिछले हफ्ते सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से रियाज में मुलाकात करने गए थे